अच्छा वीडियो शूटिंग कर रहे हो, फिल्म बनेगी दबंग पिक्चर। मेरा यूट्यूब चैनल है, मैं उसमें डालता हूँ ऐसे। जब भी कार रिपेयर करता हूँ या फिटिंग कर रहा हूँ तो ना वीडियो बना के डाल देता हूँ अच्छा हाथों हाथ। अच्छी बात है ना। क्या ठोक दे उल्टी सीधी लग जाएगी, खैर है बाद में सीधी कर लेंगे। क्या बोल ना, बाद में उल्टी सीधी का ऑप्शन नहीं है ना अपने पास। लाने पे लाने मिला रहा है? मैं इधर से ही देख के बता दूंगा तुझे। हाँ थोड़ा नीचे कर, थोड़ा सा ऊपर कर, बस छोड़ दे। सेट है यहाँ, देखिए यहाँ वीडियो में पता लग रहा है सब। कमर भाई कुछ और देख ऐसा जूम कैमरा है इसका, कैसा हो रहा है देखो कैमरा। कुछ और देख रहा है। हो रहा है ना शो वाला। अनटच एक एक चीज नजर आ रही है। चीज लग रहा है। सही है, साथ ज़्यादा नहीं छेड़, बस यहाँ ही सही है। लाने से लाइनें मिल गई हैं, बस जाने दो। बस शाल्टर भर ली उससे। ठीक है, साबुन लगा रहा है? तो जरा सा लक्स, जरा सा लस। IC 101 नाम है इसका है। हाँ गर्म हो गया शल्टर तेरा, इधर आ गया यहाँ पे। ओ बबले मार रहा ही तो। वो वाली आशियाँ क्यों फड़क रही है उधर वाली? गांड में किया। बन गए साथ यार, दिखाओ अपनी शक्ल अब। स्टैंड लिया हुआ स्टैंड का भी बाप है ये। कौन सा है?